स्वागत के लिए मैं निवेदन कर रहा हूँ श्री ईशम सुखैजा जी सदानी दरबार की ओर से उनका अभिवादन करेंगे, उनका स्वागत करेंगे। साथ ही परम आदरणीय ऋषिराज त्रिपाठी भागवत कथाकार, उनके स्वागत के लिए मैं निवेदन कर रहा हूँ हमारे मध्य उपस्थित भाई बाबू राम आहूजा वे आए एवं माननीय परम पूज्य स्वामी ऋषिराज जी त्रिपाठी का स्वागत करें। बड़ी खुशी की गाल है कि परम पुण्य शिव शांति आश्रम लखनऊ को परम पुण्य साईं मोहनलाल साहब आज सुबह जो 4 वगे अची करे असांखे आशीर्वाद ॾिनो ने उन्हनि खे इहा बि ख़बर हुजे कि सॼी राति असां तव्हांजे लाइ जागूं पिया। उन्हनि जे स्वागत लाइ मां निवेदन थो कयां असांजे प्यारे भाई ईशूराम साहिब जा आशीष परम पूज्य साईं मोहनलाल साहिब जो स्वागत करे। उन्हनि जे स्वागत जी